लोग कहते हैं बेटियां अपने मेके की रौनक होती हैं, मगर मेरी नंद की कहानी में मेरी नंद तो रौनक नहीं, पूरा का पूरा मेला लेकर आती हैं। रोज़ का एक ही किस्सा है। आँख खुलती है, घर के काम होते हैं, किचन साफ करते हैं और डोरबेल बज जाती है। सामने खड़ी होती है मेरी नंद अपने 5 नन्हे फरिश्तों के साथ, जो घर में आते साथ ही तूफान बन जाते हैं। शादीशुदा तो हैं, अपना घर है, मगर दिल शायद यहीं अटका रहता है। रोज़ का आना, रोज़ का वही शोर, और मेरे सुकून की तो जैसे छुट्टियां हो गई हों। बच्चों की ज़िद, उनका खाना पीना और ऊपर से नसीहतों का बौछार।